नमस्ते मेमन फास्ट न्यूज आप सभी का फिरसे एक बार स्वागत आहे आज सकाळी वसई येथील माणिकपूर तलावात एका अज्ञात व्यक्तीचे मृतदेह आढळले काही नागरिकांना नवघर माणिकपूर येथे रेव फादर बेनेदित्ती सरोवर या तलावात एका पुरुषाचे मृतदेह दिसले त्यांनी याबाबत माजी महापौर यांना या घटनेची माहिती दिली महापौर यांनी अग्निशमन दलाला फोन करून या घटनेसंबंधी कळवले आणि अग्निशमन दलाच्या जवानांच्या दोन तासाच्या प्रयत्नानंतर मृतदेह बाहेर काढून शवविच्छेदनासाठी पाठवण्यात आले अजून त्या मृत व्यक्तीबद्दल कोणतीही माहिती समोर आली नाही मृत व्यक्ती हा एक मजूर असून तो मद्यधुंद अवस्थेत असल्याचे सांगण्यात येत आहे धन्यवाद चॅनल जरूर करे महापौर साहब क्या कहेंगे एक बॉडी तलाब में मिला है क्या जानकारी सुबह मैं जीवन मंदिर मानकर साहब के ऑफिस ऐसी बैठा था तभी तो मुझे यहाँ से फोन आया मुकदम का कि अपने मानिकपुर तालाब में कोई एक बंदा डूब गया है क्या कुछ फोन है बंदा डूबने वाला तो उसकी जानकारी अभी तक मिल पाई है क्या नहीं कुछ जानकारी नहीं मिली आ, मैंने फा, फायर को फोन किया फायर के आदमी लोग आए और उन्होंने अभी निकाला बॉडी को उसका पहचान वाला कोई भी अभी तक मिला नहीं उसके साथ तो जो जोड़ी में था वो भी यहाँ से वो डूब गया वैसा भाग गए वो यहाँ से डुबकी मार के त, आ, अंदर तक गए थे आधा तालाब वो, वो लोग तैर के गए लेकिन मेरे ख्याल से इतने जो बोला है कि वो दोनों जने दारू पी के नशे किया था वो नशे के हिसाब से या तो क्रैम्प आया करके वो डूब गया फिलहाल क्या परिस्थिति डूब तो गया था ना पूरा तो दो घंटे के बाद उसकी बॉडी निकली उसको भी पोस्टमार्टम सेंटर भेजा गया है आगे अभी पोस्टमार्टम के लिए भेजा है अभी आगे के जो काम की वो पुलिस लोग लोग के हिसाब से कर लेंगे

કલેજ કોલેજ